व्हाट्सअप नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम। दोस्तों अगर आप व्हाट्सअप चलाते हैं तो दोस्तों अगर आपका यहाँ पर नोटिफिकेशन आता है लेकिन आपको पता नहीं चलता, आपका जो नोटिफिकेशन का जो टोन है और जो आवाज़ है वो सुनाई नहीं देता, तो कुछ इस तरह से अगर आप प्रॉब्लम हो रहा है आपका व्हाट्सअप में, तो बिल्कुल आप सही वीडियो पर क्लिक किए। आज की इस वीडियो में इसी प्रॉब्लम का आपको सोल्यूशन देने वाले हैं। यहाँ पे मैं दो तरीका बताऊँगा। पहला तरीका आपका अगर काम नहीं करेगा तो दूसरा तरीका जरूर काम करेगा। और आपका व्हाट्सअप का नोटिफिकेशन जैसे पहले आता था, जो टोन आता था दोस्तों, वही टोन में आपका दोस्तों बजने लग जाएगा। आप चाहते हैं तो इसको कस्टमाइज भी कर पाएंगे, कोई दूसरा टोन भी लगा पाएंगे। तो कैसे करते हैं आइए आज की इस वीडियो में दोस्तों आपको बताते हैं। तो सबसे पहले अगर आप चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो पसंद वीडियो को लाइक और कमेंट में थैंक जरूर कमेंट करना। ये वीडियो देख के अगर आपको 1% भी हेल्पफुल लगता है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बिना टाइम वेस्ट के आप सबको बताते हैं। तो सबसे पहले व्हाट्सएप को ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा और यहाँ पे आने के बाद आपको चेक करना, नोटिफिकेशन आपको जाना। तो यहाँ पे ऊपर दिख रहा है 3 डॉट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देगा और नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना। अगर आपको यहाँ पे चेक करना, यहाँ नोटिफिकेशन पे आने के बाद ये आपका बंद रहेगा, तो बंद रहेगा तो इसको चालू कर देना। तो देख सकते हैं यहाँ पे कितना कितना मेरा यहाँ पे चालू है, ये भी है, ये भी है और यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे ये भी है। सारा कुछ आपको जितना भी ऑन करने का ऑप्शन दिख रहा है सारा कुछ को आपको ऑन कर देना, एक भी बंद नहीं होना चाहिए। ये करने के बाद दोस्तों आपको, अगर आपको ये ऑन करने के बाद भी नहीं हो रहा है या अगर आपको पता नहीं चल रहा कौन सा आपने छेड़छाड़ किया, आप सेटिस्फाइड नहीं है, आप चाहते हैं पहले जैसा मेरा व्हाट्सएप को जो आप डाउनलोड किए थे पहले जैसा नोटिफिकेशन आता था वैसे ही आए, तो आपको करना कि यहाँ पे 3 डॉट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे ज़्यादा छेड़छाड़ नहीं करना। यहाँ पे रिसेट नोटिफिकेशन सेटिंग पे क्लिक कर देना और रिसेट पे क्लिक कर देना। इससे क्या होगा दोस्तों, व्हाट्सएप में जैसे आपका था पहले से जो सेटिंग आता था वही सेटिंग में आएगा। ये सब सारा कुछ करने के बाद फिर से नहीं आता है तो आपको करना क्या है, तो आपको दोस्तों एक काम करना है। आपको करना क्या, जैसे मैं बताता हूँ आपको दोस्तों, यहाँ पे दबा करके रखना है। अगर आप दबा करके नहीं रखेंगे तो आपको सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना। जैसे यहाँ पे सेटिंग ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल करने के बाद ऐप्स का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर टैप कर देना और यहाँ पे ऐप मैनेजमेंट का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको व्हाट्सएप को ढूंढ लेना। तो सबसे नीचे स्क्रॉल करेंगे और ये सबसे नीचे में ही व्हाट्सएप दिया हुआ रहता है और यहाँ पे व्हाट्सएप को हम ढूंढ लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे व्हाट्सएप आ चुका है, इस पर हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन मैनेजमेंट, यहाँ पे मैनेज नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे देख सकते हैं नोटिफिकेशन अगर आपका ये बंद रहेगा तो या फिर चालू कर देना है। तो क्या होगा, यहाँ पे सेट एज साइलेंट का ऑप्शन दिख रहा है, तो इसको आप, अगर आपका ये चालू रहेगा इसको बंद कर देना। इसको हम चालू करेंगे तो क्या होगा दोस्तों, नोटिफिकेशन तो आएगा लेकिन साइलेंट कुछ सुनाई नहीं देगा, टोन मतलब सुनाई नहीं देगा। तो इसको अगर बंद है तो इसको आपको तो बंद कर देना है, इसको चालू है तो बंद कर देना है। ये इतना करना है और बाद में कि आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। इतना सेटिंग करेंगे तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन, व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन का टोन आपका बदलने लग जाएगा। अगर आप चाहते हैं व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन का टोन बंद चेंज करना, 3 डॉट पे क्लिक करना, सेटिंग पे क्लिक करना और यहाँ पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कर देना और यहाँ पे बहुत सारा नोटिफिकेशन टोन का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ से बहुत सारा है। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे कर लीजिएगा। बहुत सारा यहाँ पे नोटिफिकेशन टोन है, बहुत सारा आप देख लीजिएगा, ये नोटिफिकेशन टोन है, तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से कर लीजिएगा। तो ये तो थोड़ा सा प्यारा सा वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट कर दिया। कुछ भी दिक्कत कुछ ही प्रॉब्लम आप बेझिझक नीचे कमेंट कर दिए, मैं फिर से वीडियो बना कर दे दूँगा। फिलहाल इस वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।